हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं मेरा चैनल यूनिक टेक। आज मैं दो स्पीकर आपके सामने लाया हूँ जो बहुत ही पॉपुलर है। ठीक है, मैं इसका आज साउंड टेस्टिंग करूँगा। उससे पहले मैं कुछ बताना चाहता हूँ इसके बारे में। ये है बॉस का रिवॉल्व प्लस 2 और ये है मार्शल का किलबर्न 2 है। दोनों ही बहुत पॉपुलर है। इसकी बैटरी लाइफ आपको मिल जाएगी 18 आवर का और इसकी बैटरी लाइफ आपको मिल जाएगी 20+ आवर, यानी 20 आवर से भी ज़्यादा का। दोनों का बहुत ही अच्छा साउंड क्वालिटी है, लेकिन कुछ आपको मेजर डिफरेंस देखने को मिलेंगे, वो मैं वीडियो बनाने के बाद बताऊंगा। थैंक यू। अभी दोनों स्पीकर में कुछ सॉन्ग प्ले करके और टेस्ट करते हैं साउंड कैसा है। अभी आप बॉस पे साउंड सुनेंगे। अभी अब आप बॉस में सुन रहे थे, अभी मार्शल में प्ले करते हैं सेम म्यूज़िक। अभी आपने मार्शल पे सुना, और कुछ प्ले करते हैं म्यूज़िक अभी बॉस पे फिर से। अभी आपने बॉस पे सुन रहा था और मैं अभी मार्शल पे फिर से प्ले कर रहा हूँ।
आपने दोनों स्पीकर पे सुना म्यूज़िक और आप लोग बताएंगे। मैं बताता हूँ, इसमें थोड़ा कुछ मुझे ये ख़राब लगता है कि ये टाइप सी अभी देना चाहिए था अभी के जनरेशन के हिसाब से। इसमें माइक्रो यूएसबी दिया है, इसमें इनलाइन पोर्ट है जो डायरेक्ट लाइन से कनेक्ट होता है, इसमें चार्जर का एक्स्ट्रा ज़रूरत नहीं पड़ता है। और भी कुछ आप लोग को सुनना है कोई और स्पीकर के बारे में तो आप कमेंट करके बताएं। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू।